बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। दिस इज़ आवर फिफ्थ लेक्चर ऑफ जनरल साइंस फॉर क्लास नाइन्थ एंड टुडे वी विल स्टार्ट आवर न्यू यूनिट, थर्ड यूनिट, मैन एंड हेल्थ। इन टुडेज लेसन वी विल सी टॉपिक्स फ्रॉम मैन एंड हेल्थ, मेजर कॉम्पोनेंट्स ऑफ फूड एंड बैलेंस्ड डाइट। We know that car needs a fuel to move on. In the same manner, human body की requirement भी fuel होती है और हमारी body की requirement जो fuel है उसे वो हमारा food है। जितना ज़्यादा nutritious food हम लेंगे हमारी body उतना ही well perform करेगी। यह हम पर depend करता है कि हम क्या खाते हैं और उसे किस तरह से लेते हैं। तो the basic thing and the basic theme of today is human body's fuel is a food. And how we improve it, how well we are nourishing our body. So let's start with the basic components of food. The basic components of food are hamari basic diet ke jo major components hain food ke, wo kaun kaun se groups hain? It comprising of carbohydrates, proteins, fats, vitamins, minerals, fiber and water. Now one by one we will see their details. Carbohydrates, fats, protein, vitamin, minerals, fiber और water हमें कहाँ से मिलते हैं, इनका क्या functions हैं और इनकी sources क्या हैं। What is food? Any substance that human or animal eat or drink or that plant absorbs in order to get the energy to maintain the life activity and growth is called food. बहुत सारी definitions हैं जो food को define करती हैं। ऐसा substance और ऐसा material जिसे लेने से हमें energy मिले, वो energy हमारी growth के लिए, हमारी body की efficient working के लिए ज़रूरी हो, ऐसे substance को food कहा जाता है। A substance which provides us with the nutrients which are very helpful for performing the different life activities as well as which improves our health, which helps in the growth and for the repair and the efficient working of the body, the components which are essential are collectively called as food. Living organisms ko zinda rehne ke liye basically food aur water ki requirement hoti hai aur hamare jo food hai wo different kism ke substances ka combination hota hai and we know that different food contain different substances or material which perform different functions to satisfy the need of our body. The different material needed by our body in the form of a food are called as the nutrients. Nutritions ya nutrients hamari body ko nourish karte hain aur jiski madad se hamari body मुख्तलिफ किस्म की एक्टिविटीज़, मुख्तलिफ किस्म की एनर्जी फुल जॉब परफॉर्म कर सकती है। हम मूव करते हैं, सिर्फ हमारी स्लाइट मूवमेंट के लिए भी हमारी बॉडी को एनर्जी की ज़रूरत होती है और ये एनर्जी हम अपने फूड से ड्राइव करते हैं। तो सबसे पहले हम बेसिक फूड कंपोनेंट्स की डिटेल में जाने से पहले हम देखेंगे कि बेसिक हमारा फूड लेना, लिविंग ऑर्गेनिजम्स की फूड लेने का पीछे रीज़न क्या होता है और फूड हमारी बॉडी के लिए मेजर कौन से फंक्शंस परफॉर्म करता है। फंक्शंस ऑफ फूड, इट हेल्प्स टू ग्रो। अगर हमें प्रॉपर तरीके से फूड लेंगे तो हम अपनी एज के तमाम स्टेजेस, स्टार्टिंग इन ह्यूमन बॉडी द डिफरेंट फेजेस वी हैव, स्टार्टिंग फ्रॉम द बेबीहुड, अर्ली चाइल्डहुड, देन लेट चाइल्डहुड, देन वी हैव द young age, after then we reach the adult stage and then the adolescence. In tamam stages se guzarne ya in tamam stages ko properly reach karne ke liye hamari body ko ek mukammal nourishment ki zarurat hoti hai jiski madad se hum properly grow karte hain. The second most important function is it gives us energy. We know that to perform every job, every single act of our needs energy और ये एनर्जी हमें अपने फूड का हासिल करने से मिलती है। जितनी भी बॉडी की एक्टिविटीज़ हैं या जितने भी काम हम करते हैं, हमारा खेल कूद, पढ़ना लिखना, सोना जागना, तमाम हमारी बॉडी की एक्टिविटीज़ ऑल रिक्वायर्स एनर्जी एंड वी ड्राइव आवर एनर्जी बाय मींस ऑफ आवर फूड। द थर्ड मोस्ट इम्पॉर्टेंट फंक्शन परफॉर्म बाय द फूड इज़ इट कीप्स अस हेल्दी एंड फिट।
हम जब खुराक लेते हैं, हम प्रॉपर ग़िज़ा लेते हैं, तो हम मुकम्मल तौर पर हेल्दी रहते हैं, फिट रहते हैं, तंदुरुस्त रहते हैं। और एक सेहतमंद जिस्म ही एक सेहतमंद दिमाग देता है। जो दिमाग अल्लाह ताला ने हमें दिया है और हमारी जो सोचने की सलाहियत है, उसका बहुत गहरा ताल्लुक हमारे फीडिंग इनटेक से है। हम किस किस्म का फ़ूड लेते हैं, वो फ़ूड हमें किस तरह से नारिश करता है, हमारी ज़हनी नशोनुमा में भी हमारा फ़ूड बहुत अहम रोल प्ले करता है। सो द बेसिक फंक्शंस ऑफ द फूड आर, इट गिव्स अस एनर्जी, इट हेल्प्स अस टू ग्रो एंड इट कीप्स अस फिट एंड हेल्दी। आवर मेजर सोर्सेस ऑफ फूड, अगर हम फूड की क्लासिफिकेशन करें तो सबसे पहले उसकी क्लासिफिकेशन होती है ऑन द बेसिस ऑफ इट्स ओरिजिन। और ओरिजिन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम दो तरह का फूड यूटिलाइज करते हैं। एक हमारा प्लांट बेस्ड फूड होता है और दूसरा एनिमल बेस्ड फूड होता है। यानी हमारी मेजर रिसोर्सेस फूड की क्या हैं, हम प्लांट्स को खाते हैं, यानी हम डिफरेंट फॉर्म्स के अंदर प्लांट्स यूटिलाइज करते हैं, प्लांट्स एंड समटाइम द पार्ट्स ऑफ द प्लांट्स, एज वेल एज वी आर डिपेंडिंग डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ऑन द एनिमल्स। फूड इज़ ऑल्सो क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ इट्स फंक्शन। जो डिफरेंट फूड कॉम्पोनेंट्स हम ले रहे हैं अपने फंक्शन के बेसिस पर भी, उनके तीन मेजर ग्रुप्स हैं। नंबर वन है द ग्रुप विच प्रोवाइड्स अस विद द एनर्जी, एनर्जी गिविंग फूड, बॉडी बिल्डिंग फूड एंड प्रोटेक्टिव फूड। एनर्जी गिविंग फूड में हमारे पास कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स आ जाते हैं। कार्बोहाइड्रेट्स बेसिकली हमें सीरियल से हासिल हो रहा होता है। फैट्स एंड शुगर जो हैं, दिस इज़ अनदर ग्रुप विच इज़ ऑल्सो प्रोवाइडिंग अस विद द एनर्जी। सेकेंड ग्रुप विच इज़ क्लासिफाइड, द फूड इज़ क्लासिफाइड एज बॉडी बिल्डिंग फूड। बॉडी बिल्डिंग फूड के अंदर बेसिकली हमारे पास जो मेजर उसका कॉम्पोनेंट है वो प्रोटीन है। प्रोटीन फॉर द प्रोडक्शन ऑफ द न्यू सेल्स, फॉर द प्रोडक्शन ऑफ द प्रोटोप्लाज्म, इट इज़ वेरी वेरी एसेंशियल। सो इट इज़ कॉल्ड एज द फूड विच गिव्स अस, विच इज़ कॉल्ड एज द बॉडी बिल्डिंग फूड, द बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ लाइफ, प्रोटीन्स। प्रोटीन इज फाउंड इन, हमें प्रोटीन मिलता है मिल्क के इस्तेमाल से, मीट के इस्तेमाल से, चिकन के इस्तेमाल से, इसके अलावा दालों का इस्तेमाल, पल्सेस आर ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। द थर्ड ग्रुप विच इज़ कॉल्ड एज द प्रोटेक्टिव फूड। प्रोटेक्टिव का मतलब ये है कि टू कीप अस सेफ फ्रॉम इलनेस, ये हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्गर बनाता है, हमें मुख्तलिफ बीमारियों से बचने की जो है वो ताकत जो है नेचुरली हमारे डिफेंस सिस्टम को बूस्ट अप करता है। और इस ग्रुप पे हमारे पास आ जाते हैं विटामिंस एंड मिनरल्स, और ये बेसिकली हमें मिलते हैं बाय ईटिंग फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। इस तरह जो फूड के मेजर कॉम्पोनेंट्स हैं, अकॉर्डिंग टू देयर फंक्शन, दे आर गिविंग अस एनर्जी, दे आर बिल्डिंग द न्यू प्रोटोप्लाज्म एंड दे आर प्रोटेक्टिव इन नेचर, दे आर क्लासिफाइड इंटू थ्री मेजर ग्रुप्स। लाइफ कैन नॉट सस्टेन विदाउट एडिक्वेट नरिशमेंट। टू लीड एन एक्टिव एंड हेल्दी लाइफ ऑर्गेनिजम्स नीड्स फूड। इट प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन मेंटेनिंग अ पर्सन्स न्यूट्रिशनल एंड हेल्थ स्टेटस। बाय फंक्शन अगर हम देखें तो एनर्जी यील्डिंग फूड के अंदर, वैसे तो तमाम फूड हमारी बॉडी को एनर्जी देता है, लेकिन जो मैक्सिमम एनर्जी प्रोड्यूसिंग फूड है, एनर्जी यील्डिंग फूड है, द फूड विच इज़ रिच इन द प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी इज कार्बोहाइड्रेट्स। और कार्बोहाइड्रेट्स जो है, इट इज़ कॉल्ड एज द फूड विच इज़ मेड अप ऑफ, इट इज़ अ ऑर्गेनिक कंपाउंड विच इज़ मेड अप ऑफ कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। और कार्बोहाइड्रेट्स हमें मुख्तलिफ रिसोर्सेज से मिलता है। बेसिक उसका जो फंक्शन है, इट प्रोवाइड्स इंस्टेंट एनर्जी टू द बॉडी। द सोर्सेज ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स आर वीट, राइस, मेज, पोटैटोज, स्वीट पोटैटोज, बनाना एंड मिल्क। इन तमाम चीज़ों के अंदर जो है कार्बोहाइड्रेट्स की एक रिच अमाउंट मौजूद होती है। और इसको क्योंकि द मेन फंक्शन ऑफ कार्बोहाइड्रेट इज़ दैट इट प्रोवाइड्स एनर्जी फॉर आवर बॉडी, एंड इन एडिशन to that carbohydrates are used to build new protoplasm or the living material in the cell. Carbohydrates such as sugar and starch are the easiest to be used by the body. Carbohydrates, जैसे कि मैंने आपसे कहा कि ये organic compound है और इनके अंदर carbon, hydrogen और oxygen की एक ख़ास amount, एक ख़ास ratio तीनों components का, elements का मौजूद होता है। They are basically obtained from plants. आप इनकी sources देख सकते हैं, wheat, rice, maize, potatoes, स्वीट पोटैटोज एंड ऑल दैट। ये ग्रीन प्लांट्स जो हैं बेसिकली जो शुगर प्रोड्यूस करते हैं, इट इज़ द इम्पॉर्टेंट काइंड ऑफ कार्ब एनर्जी, और इट स्टोर्स इन आर बॉडी एज अ ग्लाइकोजन।
एंड जब हम कोई एक्सरसाइज करते हैं, कोई मूवमेंट करते हैं, तो फिर ये हमारी बॉडी के अंदर ये ग्लाइकोजन जो है वो ग्लूकोज के अंदर कन्वर्ट होता है, और जिसकी मदद से जो है वो जो एनर्जी रिलीज होती है वो हमारी बॉडी में हमारे मसल्स और डिफरेंट बॉडी ऑर्गन्स को जो है एनर्जी प्रोड्यूस करती है, एनर्जी जनरेट करके देती है। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर ये है कि फर्स्ट इट चेंजेस द ग्लाइकोजन विच वी आर गेटिंग एज अ कार्बोहाइड्रेट, इट इज़ चेंजेस इनटू ग्लूकोज। बॉडी यूजेस दिस शुगर और दिस ग्लूकोज फॉर आवर सेल्स, फॉर टिश्यूज एंड फॉर द ऑर्गन्स। इट स्टोर्स द एक्स्ट्रा शुगर इन आवर लिवर एंड मसल्स एंड यूज्ड व्हेन नीडेड। हमारी बेसिक रिसोर्स क्योंकि प्लांट्स हैं और प्लांट्स के अंदर स्टार्च और जो शुगर है वो हमें जो है वो हमारी बेसिक कार्बोहाइड्रेट्स की नीड को पूरा करता है। और स्मॉल इंटेस्टाइन हमारी बॉडी का वो ऑर्गन है कि जहाँ पर एंजाइमेटिक एक्शन के थ्रू ये कार्बोहाइड्रेट कॉम्प्लेक्स जो है वो टूटता है, ब्रेक होता है और डाइजेस्टिबल कार्ब के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, और इस तरह हमारी बॉडी जो है उसकी एनर्जी की जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल होती है। यहाँ मैं एक चीज़ और ऐड कर दूँ कि जो एथलीट्स होते हैं, रनर्स होते हैं, खेलों में हिस्सा लेने वाले स्पोर्ट्समैन होते हैं, वो हमेशा अमूमन खेलों या अपने काम खेलों से पहले वो क्या करते हैं, अपना कार्ब इनटेक इंक्रीज़ कर देते हैं। इससे क्या होता है कि उनकी बॉडी को बहुत ज़्यादा जो है वो ग्लाइकोजन मिलता है, और जब वो ब्रेक डाउन उसकी होती है ब्लड के अंदर, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर मुख्तलिफ एंजाइमेटिक एक्शन से, और वो ग्लूकोज रिलीज़ करता है, तो इट इज़ प्रोड्यूसिंग मच एनर्जी, बिकॉज उनका जो जॉब है या जो उनका काम होता है, उनकी जो डेली जो उनकी एक्सरसाइजेज और जो अपनी फिटनेस के लिए करते हैं या जो वो खेलों में हिस्सा लेते हैं, ये बहुत ज़्यादा एनर्जी कंज्यूमिंग टास्क होते हैं, और इन कामों के लिए उन्हें एक्स्ट्रा एनर्जी की ज़रूरत होती है। इस वजह से वो अपनी बॉडी को एक्स्ट्रा कार्ब फीड करते हैं खेलों के मुकाबलों से पहले, या इस तरह के जितनी भी एक्सर्शन एक्टिविटीज़ होती हैं उनसे पहले वो अपनी बॉडी को एक्स्ट्रा कार्ब फीड करते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट्स हमारी बॉडी की बेसिक रिक्वायरमेंट है, क्योंकि वो हमारी बॉडी के लिए एक एनर्जी प्रोड्यूसिंग सब्सटेंस है। और कार्बोहाइड्रेट्स वैसे भी हम अगर जो ब्रेड वगैरह लेते हैं, रोटी का इस्तेमाल, चावल का इस्तेमाल जो है, ये तमाम चीज़ें हमें जो है एक रिच अमाउंट में कार्बोहाइड्रेट्स देती हैं। इसके अलावा फ्रूट्स में अगर आप बनाना को देखें तो इट इज़ रिच इन द प्रोडक्शन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। और मिल्क तो एक कंप्लीट डाइट है, अगर हम मिल्क का इस्तेमाल भी डेली करें तो हमें सारे फूड के कंपोनेंट्स की जो है वो जितने भी फंक्शंस जो फूड हमें फूड के कंपोनेंट्स परफॉर्म करते हैं वो तमाम के तमाम हमें हासिल हो जाते हैं। सो मिल्क इज़ ऑल्सो रिच इन द प्रोडक्शन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। सेकेंड मेजर कॉम्पोनेंट ऑफ फूड इज प्रोटीन। It is needed for the growth and repair of our body tissues. They are also called a body building food. Proteins हमारी body का एक और बहुत important component है food का, जो हमारी body के लिए, हमारी growth के लिए बहुत ज़रूरी होता है। ये भी एक complex compound है, organic compound है, which is made up of carbon, hydrogen and oxygen. इसके अलावा भी protein के अंदर नाइट्रोजन मौजूद होता है और कुछ ट्रेस एलिमेंट्स यानी कि आयरन, फॉस्फोरस, मैग्नीशियम और सल्फर भी मौजूद होते हैं। प्रोटीन्स इनफैक्ट इज़ अ वेरी कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल। इट इज़ फाउंड इन अवर बॉडी एंड मेड अप ऑफ स्मॉलर यूनिट्स कॉल्ड अमाइनो एसिड्स। एंड रिमेंबर स्टूडेंट्स, मोर देन 20 अमाइनो एसिड्स आर फाउंड इन द प्रोटीन ऑफ ह्यूमन बॉडी, विच इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर द फंक्शन ऑफ डिफरेंट प्रोटीन्स। प्रोटीन हमारी बॉडी के अंदर जो है एक बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है, हमारे स्किन, हमारे हेयर्स, हमारे नेल्स के लिए एक बहुत ज़रूरी जो है कंपोनेंट है प्रोटीन। इसकी मदद से न्यू सेल्स जो है वो बनते हैं, और हमारी बॉडी को जो है इंस्टेंट एनर्जी भी प्रोवाइड करता है, ये ग्रोथ में जो मदद देता है। इसके अलावा रीजनरेटिव जो पार्ट्स होते हैं लाइक हमारी स्किन, हेयर्स, हमारे मसल्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, हमारी नर्व्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसीलिए इसको बॉडी बिल्डिंग फूड भी कहा जाता है। दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज द बॉडी बिल्डिंग फूड। इसकी जो सोर्सेस हैं उनमें हमारे पास आ जाता है मिल्क, मीट, फिश, एग्स और पल्सेस। इसकी जो रिच क्वान्टिटी है, हम दो तरह से प्रोटीन हासिल करते हैं, हम एनिमल प्रोटीन भी यूज़ करते हैं और प्लांट्स प्रोटीन भी। एनिमल्स प्रोटीन भी हमारी बॉडी की बहुत सारी बेसिक ऐसे अमाइनो एसिड प्रोड्यूस करता है जिसकी मदद से और मज़ीद नए प्रोटीन्स बनते हैं। और इसके अलावा हम
पल्सेस से जो प्रोटीन हासिल करते हैं हम उसको भी इग्नोर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो भी बहुत सारे इम्पॉर्टेंट या यूज़फुल अमाइनो एसिड्स प्रोड्यूस करता है, जिसकी मदद से और नए सेल्स जो हैं वो बनते हैं। और ये बात बहुत इम्पॉर्टेंट है कि प्रोटीन प्लांट्स और एनिमल्स के अंदर जो है उनके न्यू प्रोटोप्लाज्म बिल्डिंग में इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एक लिविंग सब्सटेंस जो है प्रोटोप्लाज्म हमारे सेल का, उसकी बिल्डिंग में प्रोटीन्स जो है उसकी बेसिक बुनियाद है या बिल्डिंग ब्लॉक के। क्योंकि अगर आप प्रोटोप्लाज्म की बात करें, जब आप सेल की बात करें लिविंग सेल की, तो इट इज़ कंप्राइजिंग ऑफ साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस एंड सेल मेम्ब्रेन। तो जो आपका मेजर साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस है ये प्रोटोप्लाज्म कहलाता है, और ये 15% प्रोटीन से बना हुआ होता है। तो तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म्स के लिए, एनिमल्स के लिए, प्लांट के लिए, उनकी ग्रोथ, उनकी डेवलपमेंट के लिए प्रोटीन एक बहुत इंपॉर्टेंट फूड कॉम्पोनेंट है। प्रोटीन ऑल्सो हेल्प्स इन द मेकिंग ऑफ एंजाइम्स एंड हॉर्मोन्स विच आर नीडेड बाई आवर बॉडी। इट बूस्ट्स केमिकल रिएक्शंस इनसाइड आवर बॉडी। It is the building block for the bones, muscles, skin and for the connective tissue, blood. Pulses से हासिल होने वाला जो प्रोटीन है उसको भी हम हेल्दी प्रोटीन कहते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं अपनी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट जो है सिर्फ चिकन और मीट वगैरह हासिल करके या लेने से जो है वो समझते हैं कि उनका प्रोटीन उनको मिल गया है। लेकिन पल्सेस को भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं हमारी डाइट में। इन्हें बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए ना इग्नोर करना चाहिए, क्योंकि ये प्रिवेंट करती हैं हमारी बॉडी को। इट प्रिवेंट्स आवर बॉडी फ्रॉम इलनेसेस सच एज डायबिटीज़, हार्ट डिजीज़। तो पल्सेस का भी बहुत ज़रूरी रोल है, बहुत इम्पॉर्टेंट रोल है। दालों का इस्तेमाल अपनी डाइट में ज़रूर रखना चाहिए। अनदर फूड कॉम्पोनेंट फैट्स। न्यूट्रिशनिस्ट ने हमेशा फैट्स के लिए टर्म यूज़ की है लिपिड्स, एनिमल फैट्स, और इसके अलावा प्लांट से हासिल होने वाले ऑयल को भी लिपिड्स कहा जाता है। दे आर एसेंशियल पार्ट ऑफ आवर फूड। द बॉडी यूजेस फैट्स एज अ फ्यूल सोर्स एंड फैट इज़ द मेजर स्टोरेज फॉर्म ऑफ एनर्जी इन द बॉडी। The sources of fats are milk, cheese, butter, yogurt, eggs, chocolates and nuts, and all the oils which we are getting from the plants and used for the cooking purposes. Fats also contain the same elements as carbohydrates, but they contain less amount of oxygen than carbohydrates. They are also organic compound and are composed of carbon, hydrogen and oxygen. रूम टेम्परेचर पर जो सॉलिड फैट जो है वो सॉलिड फॉर्म में होता है, जबकि ऑयल जो है वो लिक्विड होता है। जो फैट हम यूज़ करते हैं एनिमल से हासिल करदा, एज अ बटर यूज़ करते हैं। इसके अलावा बहुत सारी किस्म के जो ऑयल हैं, कोकोनट सीड ऑयल, सोयाबीन, सनफ्लावर, पीनट ऑयल, ऑलिव ऑयल, कॉर्न ऑयल, ये तमाम के तमाम जो हम डायरेक्टली अपने कुकिंग पर्पसेस में यूज़ करते हैं, ये फैट्स हमें प्रोवाइड करते हैं। और ये ऑयल वनस्पति घी में कन्वर्ट भी होते हैं जब हम इनको हाइड्रोजन गैस पास करते हैं। तो इस तरह ऑयल और घी की जो हमारी रिक्वायरमेंट है वो पूरी होती है। फैट्स एंड ऑयल आर द बेस्ट सोर्स ऑफ एनर्जी फॉर आवर बॉडी। एज सच दे आर कॉल्ड एनर्जी फूड्स। मोर देन ट्वाइस एनर्जी दे आर प्रोड्यूसिंग, और मोर देन ट्वाइस मच एनर्जी दे आर प्रोड्यूसिंग और दे रिलीज्ड from 1 gram of fat if it is compared with the 1 gram of any carbohydrate or protein diet. Excess food जो है वो हमारी body में fats की form में store हो जाता है, और ये हमारी body को जो है मुसलसल energy supply करता रहता है। और future में भी ये हमारी body में जिस तरह से as a reserve food रहता है, जब हमें इसकी ज़रूरत हो इससे drive करता energy जो है वो हमें हमेशा काम आती रहती है। तो fat भी हमारी डाइट का एक इम्पॉर्टेंट कॉम्पोनेंट है, लेकिन यहाँ ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि वो कंट्रीज़ या वो क्लाइमेटिक रीजन्स जहाँ ठंडे ममालिक हैं या कोल्डर रीजन्स में रहने वाले जो लोग हैं, उनकी फैट्स की रिक्वायरमेंट फूड में वार्मर रीजन में रहने वाले लोगों की नस्बत ज़्यादा होती है, क्योंकि फैट्स जो है फूड रिज़र्व और फूड रिज़र्व के तौर पर भी हमारी बॉडी में एज अ रिज़र्व सोर्स ऑफ एनर्जी भी रहता है। तो वो तमाम ममालिक जहाँ या वो तमाम रीजन्स जहाँ ठंडे ममालिक में ठंडी जगहों पर लोग रहते हैं, उन्हें ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है, ज़्यादा फैट्स की ज़रूरत होती है बनिस्बत उन लोगों के जो वार्मर रीजन्स में रहते हैं।
इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि फैट्स को दो ब्रॉडर ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है, सैचुरेटेड फैट्स और अनसैचुरेटेड फैट्स। सैचुरेटेड फैट्स जो है वो हमारे लिए, अगर उसका इस्तेमाल ज़्यादा हो तो वो नुकसानदेह साबित हो सकता है, वो हार्ट डिजीज़ कॉज कर सकता है। उसमें रीज़न ये है कि उसके अंदर ज़्यादा हाई प्रोपोर्शन होता है फैटी एसिड्स का, और इसके अंदर जो है बटर, चीज़, घी, ये तमाम चीज़ें आ जाती हैं। जबकि अनसैचुरेटेड फैट्स के अंदर ऑलिव्स हैं, प्लांट ऑयल है, फिश है, इन चीज़ों का इस्तेमाल जो है वो हमारे लिए बनिस्बत सैचुरेटेड फैट्स के ज़्यादा अच्छा रहता है हमारी सेहत के लिए। और जैसा कि मैंने कहा कि सैचुरेटेड फैट्स का इस्तेमाल हार्ट डिजीज़ का रिस्क रेट हाई कर देता है, इसी तरह अनसैचुरेटेड फैट्स का इस्तेमाल हार्ट डिजीज़ और दूसरे बहुत सारे प्रॉब्लम्स के रिस्क को रिड्यूस कर देता है। द नेक्स्ट कॉम्पोनेंट ऑफ फूड वी हैव विटामिन्स। दे आर एसेंशियल और वाइटल टू लाइफ। अगर हम कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और फैट्स से कंपेयर करें तो विटामिन्स का रेशियो हमारी बॉडी में उनकी नस्बत कम होता है, मगर ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट है, लेस अमाउंट में बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा वाइटल रोल प्ले करने वाला फूड कॉम्पोनेंट। इट हेल्प्स इन प्रोटेक्टिंग अवर बॉडी अगेंस्ट डिजीजेस। ये हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है, यानी हमारे जिस्म में कुदरती तौर पर बीमारियों से लड़ने की जो कुव्वत है वो इन्हेंस होती है इफ़ यू आर टेकिंग विटामिंस इन अ प्रॉपर रेशियो। दे ऑल्सो कीप आर आईज, बोन्स, टीथ एंड गम्स स्ट्रॉन्ग। विटामिंस हमारी आँखों के लिए, हड्डियों के लिए, दांतों और गम्स वगैरह, मसूड़ों के लिए बहुत अच्छे होते हैं। दे कैन बी डिवाइडेड इनटू टू ब्रॉडर ग्रुप्स और क्लासेस। दो ब्रॉडर ग्रुप्स के अंदर विटामिंस को क्लासिफाई किया गया है, वाटर सॉल्युबल विटामिंस एंड फैट सॉल्युबल विटामिंस। विटामिंस एज सच हमारी बॉडी को कोई डायरेक्टली एनर्जी सप्लाई नहीं करते, लेकिन इनकी प्रेजेंस हेल्प आउट करती है बहुत सारे बॉडी के अंदर केमिकल रिएक्शंस जो हमारे सेल्स में हो रहे हैं उनको प्रोमोट करने में। दे हेल्प टू रेगुलेट मैनी केमिकल प्रोसेसेस विच आर अकरिंग इनसाइड द सेल। द टू ब्रॉडर ग्रुप्स इनटू विच विटामिंस आर डिवाइडेड, नंबर वन इज फैट सॉल्युबल विटामिंस एंड नंबर टू इज वाटर सॉल्युबल विटामिंस। फैट सॉल्युबल विटामिंस के अंदर हमारे पास आ जाते हैं विटामिन ए, विटामिन डी, विटामिन ई एंड विटामिन के, और वाटर सॉल्युबल विटामिंस में हमारे पास आ जाते हैं विटामिन बी और विटामिन सी। एज द नेम इंडिकेट्स, फैट सॉल्युबल विटामिंस मींस जो फैट्स के अंदर सॉल्युबल होते हैं, और वाटर सॉल्युबल का मतलब है जो वाटर के अंदर सॉल्युबल होते हैं। लेकिन फैट सॉल्युबल विटामिंस जो हैं ये बॉडी के अंदर बाइल सॉल्ट्स और फैट्स की मदद से एब्जॉर्ब होते हैं, जबकि वाटर सॉल्युबल विटामिंस बॉडी में ईजिली एब्जॉर्ब होते हैं। इन दोनों के दरमियान एक फ़र्क ये भी है कि फैट सॉल्युबल विटामिंस बॉडी के अंदर सेल्स के अंदर फैट्स में स्टोर रहते हैं, जबकि वाटर सॉल्युबल विटामिंस जो हैं वो बॉडी में स्टोर नहीं होते। फैट सॉल्युबल विटामिन ए, इट इज़ गुड फॉर हेल्दी विजन, बोन्स एंड अदर टिश्यूज इन द बॉडी। फैट सॉल्युबल विटामिंस की टाइप विटामिन ए जो है वो हमारी विजन, यानी हमारी हेल्दी विजन के लिए, हमारी आईज़ के लिए, स्किन, बोन्स और दूसरे बॉडी टिश्यूज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट विटामिन है। और इट ऑल्सो वर्क एज एन एंटी ऑक्सीडेंट, फाइट द सेल्स, डैमेज सेल्स इन द बॉडी, एंड इट हैज़ मैनी अदर प्रॉपर्टीज़। हमारी स्किन में जो डेड सेल्स होते हैं उनके लिए, उनके रिमूवल के लिए भी विटामिन ए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारी आईज़ के गिर्द जो डार्क सर्कल्स हो जाते हैं उनके रिमूवल के लिए भी विटामिन ए का इस्तेमाल बहुत नेसेसरी है। ये जिन चीज़ों में पाया जाता है इसकी सोर्सेस हैं, ये ब्रेड से हमें मिलता है, चीज़ और एग्स के इस्तेमाल से मिलता है, कैरेट इसका बहुत मेजर रिसोर्स है, कैरेट्स खाने से भी हमें जो है, कैरेट इसका रिच सोर्स है। इसके अलावा पीचेस हम लेते हैं, एप्रिकॉट्स लेते हैं, पपाया, मैंगो, ये सब हमारे विटामिन ए रिच फ्रूट्स हैं। इसके अलावा अगर हम अपना और दूसरे कंपोनेंट्स देखें तो मीट और फिश से भी हमें विटामिन ए मिलता है। विटामिन डी एक और बहुत इम्पॉर्टेंट विटामिन, जो कि विटामिन ए की तरह मिल्क और बटर और फिश में मौजूद होता है। इसके अलावा इसकी भी इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी ये है कि ये फैट सॉल्युबल, ऑयल सॉल्युबल विटामिन है।
ये हमें बेसिकली सनलाइट से भी हासिल होता है। सनलाइट जब हमारी स्किन और बॉडी पर अफेक्ट करती है, इसका मेजर बेनिफिट ये होता है कि जो इसकी अल्ट्रा वायलेट रेज होती हैं, ये कुछ सब्सटेंसेस को हमारी स्किन के अंदर कन्वर्टिंग दैम इंटू अ फॉर्म ऑफ वाइटामिन डी, एंड इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द नॉर्मल एंड द स्ट्रेट ग्रोथ ऑफ द बोन्स। अगर वाइटामिन डी की डेफिशिएंसी हो तो बच्चों के अंदर बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, जस्ट लाइक पुअर टीथ एंड पुअर बोन्स। तो इसका इस्तेमाल जो है वो हमारी बोन्स के लिए, हमारी डेवलपमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इट इज़ ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर इंक्रीजिंग द इंटेस्टाइनल एब्जॉर्प्शन ऑफ कैल्शियम, मैग्नीशियम एंड अदर बायोलॉजिकल इफेक्ट्स। बहुत सारे मिनरल्स के एब्जॉर्प्शन के लिए भी वाइटामिन रोल प्ले करता है, और वाइटामिन डी उनमें से एक है। वाइटामिन ई, इट इज़ एन इंग्रेडिएंट इन मैनी स्किन केयर प्रोडक्ट्स। वाइटामिन ई जो है हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, और बहुत सारे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स के अंदर जो है वाइटामिन ई इस्तेमाल होता है। इवन आपने देखा होगा कि हम स्किन के लिए जो कैप्सूल्स यूज़ करते हैं वाइटामिन ई के, वो स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल होते हैं। आलमंड उसका बड़ा रिच रिसोर्स है। बादाम का इस्तेमाल स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, दिमाग के साथ साथ स्किन के लिए भी इसका इस्तेमाल बहुत अच्छा होता है। इसके अलावा एग्स हैं, कुछ लीफी वेजिटेबल्स हैं, उनसे भी हमें वाइटामिन ई मिलता है। इट ऑल्सो प्रिवेंट्स और इट ऑल्सो हेल्प्स इन प्रिवेंटिंग हार्ट डिजीज़। इसके सप्लीमेंट्स भी अवेलेबल होते हैं मार्केट में टैबलेट्स की फॉर्म में, जो कि हार्ट पेशेंट्स को जो है डॉक्टर्स रेकमेंड करते हैं, हार्ट डिजीज़ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। इट सपोर्ट्स एंड बूस्ट द इम्यून सिस्टम, इम्यून फंक्शन। इट प्रोमोट्स आई हेल्थ एज वेल एंड लोअर द रिस्क ऑफ कैंसर। देन वी हैव वाइटामिन के, अनदर फैट सॉल्यूबल वाइटामिन। इट हेल्प्स इन द सिंथेसाइजिंग ऑफ सर्टन प्रोटीन्स दैट आर मेन फॉर कोगुलेशन ऑफ ब्लड। ये ऐसे प्रोटीन, इट मेक्स प्रोटीन फॉर द हेल्दी बोन्स एज वेल, एंड इट ऑल्सो प्रोमोट्स नॉर्मल ब्लड क्लॉटिंग। इट हेल्प्स टू प्रोड्यूस अबाउट 4 ऑफ द 13 प्रोटीन्स दैट हेल्प्स इन ब्लड क्लॉटिंग। वाइटामिन के इज फाउंड इन ऑल ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स। वाटर सॉल्यूबल वाइटामिन्स में वी विल सी फर्स्ट वाइटामिन बी ग्रुप। इट प्लेज वाइटल रोल इन मेंटेनिंग गुड हेल्थ एंड वेल बींग। इट प्रिवेंट्स इन्फेक्शन एंड हेल्प सपोर्ट और प्रोमोट सेल हेल्थ। सेल्स की हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है वाइटामिन बी ग्रुप, जिसमें वाइटामिन B1, वाइटामिन B6 और वाइटामिन B12 आ जाता है। इट ऑल्सो प्रोमोट्स द ग्रोथ ऑफ रेड ब्लड सेल्स। एनर्जी लेवल इन्हेंस करता है। आई साइट के लिए बहुत अच्छा होता है ये हमारी बॉडी के लिए। इसके अलावा फॉर गुड डाइजेशन, हेल्दी ब्रेन, हेल्दी एपेटाइट एंड प्रॉपर नर्व फंक्शन। फॉर ऑल दीज पर्पजेज वाइटामिन बी कॉम्प्लेक्स और वाइटामिन बी ग्रुप प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। इट ऑल्सो प्रिवेंट्स, इट्स कॉम्प्लेक्स ऑल्सो प्रिवेंट्स फ्रॉम द स्किन इन्फेक्शन। इट रिड्यूसेज द चांसेज ऑफ पैरालिसिस और बहुत सारे डिसऑर्डर्स जो हैं वाइटामिन बी कॉम्प्लेक्स जो है वो रिड्यूस करता है। ये हमें मिलता है सीरियल्स से, सी फूड जितना भी हम लेते हैं, डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, और जो लीफी ग्रीन वेजिटेबल्स हैं, दे आर द मेजर रिसोर्स ऑफ वाइटामिन बी फॉर अस। नाउ देन वी हैव वाइटामिन सी। वाइटामिन सी विच इज़ ऑल्सो कॉल्ड एज एजॉर्बिक एसिड। इट इज़ यूज टू मेक स्किन, टेंडन्स, लिगामेंट्स एंड ब्लड वेसल्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट वाइटामिन है। It helps in the growth, development and repair of all body tissues. Many functions including formation of collagen, एक ऐसा protein जो हमारी skin के लिए, हमारे और दूसरे body parts के लिए बहुत ज़रूरी है, उसकी formation में मदद देता है। iron absorption में help out करता है। It also boosts our immune system, wounds healing में मदद देता है। It also helpful in the maintenance of cartilage, bones and teeth. कि जितने भी वाइटामिन्स का हमने जिक्र किया है, इनमें से किसी भी वाइटामिन की अगर डेफिशिएंसी हो जाए तो कहा जाता है कि हमें वाइटामिन डेफिशिएंसी डिजीज़ हो गई है। हर वाइटामिन की अपनी इम्पॉर्टेंस है और डिफरेंट ऑर्गन्स के लिए उनका होना बहुत ज़रूरी है। मैंने आपसे पहले ही कह दिया था कि कार्बोहाइड्रेट, फैट्स और प्रोटीन तो हमारी बेसिक डाइट में हमेशा शामिल रहते हैं, और बहुत सारे रीजंस की वजह से हम वाइटामिन्स और मिनरल्स को इग्नोर कर देते हैं। लेकिन ये वाइटामिन्स अमाउंट प्रोपोर्शन में हमारे फूड में कम होने के बावजूद इनका एक वाइटल रोल है और इनकी एक बहुत इम्पॉर्टेंट जगह है। ये दे आर द एसेंशियल पार्ट ऑफ आवर डाइट। और विटामिन सी के मेजर रिसोर्सेस हैं हमारे पास, सिट्रस फ्रूट्स में होता है ये, लेमन का इस्तेमाल, ऑरेंजेस का इस्तेमाल इसके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। इसके अलावा टोमेटोज़ और कैबेजेस से भी हमें विटामिन सी मिलता है।
The next food component is mineral. Minerals are those substances which are found in the earth crust and are known as inorganic substance or inorganic salts. ये वो nutrients हैं जो कि vitamins की तरह smaller proportion में हमारे food में शामिल होते हैं. ये simpler होते हैं, they are not complex compounds, they are found in the form of salt. ये salts की form में available हैं. इसकी common example है, we are quite familiar with the table salt or sodium chloride. ये salt हमारे blood में, इसके अलावा हमारे body tissues में भी मौजूद होती है. इसके अलावा इसकी और salts भी बहुत important हैं, जिनमें calcium, phosphorus और iodine मौजूद हैं. Minerals जो हैं ये हमारे, they are very essential for proper growth and for the maintenance of good health. कैल्शियम जो कि हमारी बोन्स के लिए, दांतों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, इट इज़ अ मिनरल. मैग्नीशियम हमारी बोन्स के लिए बहुत ज़रूरी है. आयरन हमारे ब्लड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है. इसके अलावा आयोडीन जो है वो हमें बहुत सारी बीमारियों से बचाता है. ये तमाम के तमाम मिनरल्स हमारी बॉडी की बहुत इंपॉर्टेंट नेसेसिटी हैं. इन ऑर्डर टू मेक अप फॉर मिनरल्स वी हैव टू टेक वेजिटेबल एज वेल एज फ्रूट्स. फ्रूट्स और वेजिटेबल्स इसका मेजर रिसोर्स हैं. ये हमें बहुत सारे मस्क्यूलर पेन, स्किन डिजीज़, इम्प्रॉपर ग्रोथ और बहुत सारी दूसरी प्रॉब्लम से जो है इसका इस्तेमाल हमें सेफ रखता है. सो वी हैव टू एड फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स इन आवर डाइट सो दैट वी कैन गेट रिड ऑफ मैनी प्रॉब्लम्स और मैनी डेफिशेंसी डिजीज़. We also get minerals by eating bread. Different minerals are found in different food components. Cereals से हमें मिलते हैं minerals. इसके अलावा nuts के इस्तेमाल से, fruits के अलावा dry fruits इनका major resource हैं. Meat के अंदर भी बहुत सारे minerals मौजूद हैं. So this is how by taking all these food components we can fulfill the requirement of minerals. The next food component we have fiber or roughage or fiber. It does not provide any nutrient to our food, but it is an essential ingredient of our food as it helps our body to get rid of an undigested food. Fiber जो है basically हमारी body में कोई nutrition support नहीं करता, लेकिन ये बहुत important और बहुत ही ज़्यादा helpful material है हमारे food में, क्योंकि इसकी मदद से we can get rid of the waste from our body. It helps also in the absorption of many vitamins. It also reduces the chances of heart diseases. Or iske alawa it is very very important for the regular bowel function. Hamare pet ko saaf karne ke liye fiber jo hai wo bahut zaruri hai. Agar hum apne din ka start fiber ko lekar karein, like cereals ka, whole grains ka istemal jo hai wo fiber hamari body ko deta hai. इसके अलावा एप्पल के अगर स्किन के साथ हम लेते हैं तो फाइबर हमें मिलता है, बनाना से मिलता है, पपाया इसका रिच रिसोर्स है. इसके अलावा बहुत सारे लेग्यूम्स हैं, बहुत सारे रूट्स हैं हम लेते हैं प्लांट्स के, उनसे हमें फ़ाइबर मिलता है जो हमारे रेगुलर बाउल हैबिट्स के लिए बहुत ज़रूरी है. यानी कि हमारा पेट जो साफ़ होता है, क्योंकि हम जब भी खाना खाते हैं, जो भी फूड हम लेते हैं, उसका जो अनडाइजेस्टेड पार्ट है जो कि हमारी बॉडी के लिए गैर ज़रूरी हो जाता है, उसका बॉडी से एक्सक्रीट आउट होना बहुत ज़रूरी है. और इस पर्पज़ के लिए, हमारे बाउल फंक्शन को रेगुलर करने के लिए, फाइबर का हमारी डाइट में शामिल होना बहुत ज़रूरी है. द नेक्स्ट कॉम्पोनेंट इज़ वाटर. वाटर विच इज़ रिक्वायर्ड बाई ऑल लिविंग क्रिएचर्स एंड वी कैन नॉट लिव विदाउट वाटर. Half of our body weight is due to the water. It enables इसके functions हमारी body में अगर हम देखें तो चीज़ों को निगलने से लेकर digestion के mechanism के अंदर भी water का इस्तेमाल शामिल है. हमारी body के अंदर होने वाले internal तमाम functions के लिए water एक basic medium provide करता है. So water हमारी body की एक important necessity है. We absorb nutrients with the help of this water, as well as the elimination of waste is possible with the help of water. पानी सिर्फ हम प्यास लगने पर ही नहीं पीते, इसके अलावा भी ह्यूमन बॉडी के लिए बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स जो हम ले रहे हैं अपनी बॉडी में, वो सब के सब हमें वाटर प्रोवाइड करते हैं. और इससे पहले भी हम बहुत मरतबा वाटर की इंपॉर्टेंस को डिस्कस कर चुके हैं. इट इज़ अ यूनिवर्सल सॉल्वेंट, क्योंकि ये अपने अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स को
डिसॉल्व करता है और बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस जो बॉडी में हो रहे हैं वो वाटर की प्रेजेंस में पॉसिबल होते हैं. इट इज़ प्रोवाइडिंग साइट फॉर द केमिकल रिएक्शंस टेकिंग प्लेस इनसाइड. विदाउट वाटर दीज रिएक्शंस कुड नॉट टेक्स प्लेस. एज वेल एज वाटर इज ऑब्टेन्ड बाय आर बॉडी नॉट ओनली व्हाइल वी ड्रिंक एंड वी आर टेकिंग द बेवरेजेस ऑल्सो बाय ईटिंग द फूड. The food we are eating like the fruits, vegetable, meat, all edibles, all food components contain a specific ratio of water. This is how our body fulfills the requirement of water. Balanced diet, yani ke ek proper diet, aisi diet jo ke hamari body ke liye munasib miqdar mein ek right proportion ke andar tamam food components ki presence ko बैलेंस करती है. अ डाइट विच कंटेन ऑल द एसेंशियल फूड कंपोनेंट्स न्यूट्रिएंट्स इन अ राइट प्रोपोर्शन नीडेड फॉर द प्रॉपर डेवलपमेंट एंड ग्रोथ ऑफ द बॉडी इज कॉल्ड एज द बैलेंस डाइट. द जो फूड हम ले रहे हैं ये हमारी बॉडी को एनर्जी सप्लाई कर रहा है एंड मोस्ट ऑफ द फूड वी ईट इज यूज्ड बाय द बॉडी टू प्रोड्यूस द एनर्जी. द डेली इनटेक ऑफ एनर्जी फूड शुड कंसिस्ट अबाउट 50-60% कार्बोहाइड्रेट्स पर हम डिपेंडेंट हो रहे होते हैं. 25-35% फैट्स हो रहा होता है. 12-15% प्रोटीन्स हुए. 3% वाइटामिन और मिनरल्स ले रहे हैं. तो हम राइट अमाउंट में फूड लेना और वो फूड हमारी हेल्प करे ग्रोथ के लिए, हमें नेसेसरी एनर्जी रिक्वायरमेंट भी फुलफिल करे और हमें एक हेल्दी लाइफ स्टाइल भी दे. इस तरह के बैलेंस प्रोपोर्शन वाले फूड को बैलेंस डाइट कहा जाता है. यानी कि ऐसा फूड जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, फैट्स, विटामिन, मिनरल, फाइबर, वाटर, ये तमाम 7 कंपोनेंट्स एक स्पेसिफिक रेशियो में हो और यही सब कुछ हमारी एनर्जी के लिए, हमारी ग्रोथ के लिए, हमारी बॉडी के रिपेयर ऑफ टिश्यूज़ के लिए, यानी कि वो टिश्यूज़ जो डैमेज टिश्यूज़ हैं उनके रिपेयर के लिए, वेयर एंड टेयर के लिए बहुत ज़रूरी है. रिमेंबर दैट बैलेंस्ड डाइट जो है वो उसका रेशियो, उसकी कॉम्पोजिशन हमेशा वेरी करती है पर्सन टू पर्सन और इसके साथ बहुत सारे फैक्टर्स इसको इन्फ्लुएंस करते हैं. मगर अगर हम एक जनरल स्पीकिंग इसका कॉन्सेप्ट देखें तो बैलेंस डाइट का मतलब ये होता है कोई भी फूड कंपोनेंट एक्सेस रेशियो में ना हो. यानी कि आपकी रूटीन डाइट जो है मुकम्मल तौर पर कार्बोहाइड्रेट्स पर मुश्तमिल ना हो, फैट्स उसमें ज़्यादा ना हो, मुकम्मल तौर पर एनिमल प्रोटीन ना हो, इसमें तमाम चीज़ें शामिल हों. एक करेक्ट प्रोपोर्शन में आप डेयरी प्रोडक्ट्स भी लेते हों, सीरियल और ग्रेन्स का इस्तेमाल भी हो, वेजिटेबल और फ्रूट्स भी शामिल हों, मीट का इस्तेमाल हो, फिश है, पोल्ट्री प्रोडक्ट्स हैं, इन तमाम चीज़ों का डाइट के अंदर शामिल होना एक बैलेंस प्रोपोर्शन रेशियो के अंदर बैलेंस डाइट कहलाता है. एनर्जी रिक्वायरमेंट अकॉर्डिंग टू द वर्क परफॉर्म. एनर्जी रिक्वायरमेंट जो है किसी भी बॉडी की वो उसके नेचर ऑफ वर्क से भी वेरी करती है. यानी कि अब यहाँ पर हमारे पास एक छोटा सा स्केल है जिसमें हम कुछ खास चीज़ों को डिस्कस कर लेते हैं. लाइकवाइज द फर्स्ट ग्रुप इज़ वेरी एक्टिव ग्रुप. एनी वर्क इन्वॉल्विंग द हैवी लिफ्टिंग, पुलिंग, लोडिंग, अनलोडिंग एक्सेट्रा, हम ये भी कह सकते हैं जिस तरह से मजदूर काम करते हैं, ये बहुत ज़्यादा टफ जॉब होती है, बहुत ज़्यादा मेहनत तलब काम होता है, इसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी इन्वॉल्व होती है. इस तरह के पेशे से मुंसलिक जो लोग हैं उनकी एनर्जी रिक्वायरमेंट उन लोगों के निस्बत डिफरेंट होती है जो कि मैनुअल काम करते हैं. यानी कि जो कि आप ये कह सकते हैं कि चेयर पर बैठकर अपना काम करते हैं या जो कि ऑफिस वर्क करते हैं उनकी निस्बत ये काम करने वाले लोग जो कि वज़न उठाते हैं, लिफ्टिंग करना, पुलिंग करना, लोड कैरी करना, अनलोड करना गाड़ियों में से सामान वगैरह और हैवी जो आपने देखा होगा सामान अपने कंधों पर उठाकर जो मजदूर मजदूरी कर रहे होते हैं, तो उन लोगों का जो काम है वो बहुत ज़्यादा हार्ड एनर्जी वर्क, एनर्जी कंज्यूमिंग जॉब है उनका. उनकी कैलोरीज रिक्वायरमेंट सबसे हाई होती हैं और उन्हें कम से कम डेली बेसिस के ऊपर 3000-4500 कैलोरीज उनकी बॉडी की एनर्जी रिक्वायरमेंट होती है. और हम ये कैलोरीज जो है मुख्तलिफ फूड अपनी डाइट में शामिल करके हासिल करते हैं. ये हमने एक एवरेज स्केल जो है उस पर हम बात कर रहे हैं. सेकेंड जो ग्रुप है फेयरली एक्टिव ग्रुप, जिनके अंदर हाइकिंग, मार्चिंग यानी कि एक्सरसाइज और स्पोर्ट्स वगैरह जहाँ शामिल है, इस ग्रुप की रिक्वायरमेंट तकरीबन 2500 से 3000 कैलोरीज डेली.
इस तरह के पेशे या इस तरह के कामों से मुंसलिक लोगों की जो रिक्वायरमेंट है एनर्जी की डेली बेसिस पर, वो 2500 से 3000 कैलोरीज है। इसके बाद अगर हम लाइट वर्क लोगों को देखें, लाइट वर्क से मुराद है कि सेलिंग बिहाइंड द काउंटर, आपने देखा होगा शॉप्स वगैरह पर, काउंटर पर, मॉल्स में जो लोग काम करते हैं, टाइपिंग के प्रोफेशन में, कंप्यूटर के प्रोफेशन में जो लोग मौजूद हैं, ये लाइट वर्क कहलाता है। और इनकी एनर्जी रिक्वायरमेंट बेसिकली एग्जिस्ट करती है बिटवीन 2300 टू 2700 कैलोरीज। इसी तरह सेडेंट्री ऑफिस वर्क जो होता है, ऑफिस वर्क करने वालों के लिए भी एक स्पेसिफिक स्केल है जो एग्जिस्ट करता है बिटवीन 2100 से 2400 कैलोरीज जो है वो उनकी डेली बेसिस पर एनर्जी रिक्वायरमेंट होती है। और ये एनर्जी क्योंकि हम फूड से हासिल करते हैं, जिनमें अभी हमने बैलेंस डाइट की बात की कि यानी वो तमाम फूड ग्रुप्स इंक्लूडिंग द पोल्ट्री ग्रुप, इंक्लूडिंग द सी फूड, वाइट मीट जो कि आप फिश को और चिकन के लिए इस्तेमाल करते हैं, रेड मीट जो कि हम गोश्त के लिए इस्तेमाल करते हैं नॉर्मली, और इसके अलावा फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, सीरियल्स, होल ग्रेन्स, इन तमाम चीज़ों का इस्तेमाल हमारी बॉडी को स्पेसिफिक कैलोरीज प्रोवाइड करता है, यानी जिससे हम एनर्जी हासिल करते हैं और हमारी डेली रूटीन जॉब्स या हमारी नॉर्मल रूटीन बॉडी के फंक्शंस जो हैं वो पॉसिबल होते हैं। बैलेंस डाइट जो है उसका इस्तेमाल या बैलेंस डाइट की जो कॉम्पोजिशन है वो भी अगर आप डेवलपमेंटल स्टेजेस को देखें तो इसमें एज ग्रुप से भी वेरी करती है, यानी बच्चों के अंदर जो बेबीज़ हैं उनकी रिक्वायरमेंट बहुत मुख्तलिफ होती है, यंग पीपल में इसकी रिक्वायरमेंट डिफरेंट होती है यानी बढ़ती उम्र के लोगों में, इसके अलावा एडल्ट्स जो होते हैं उनमें बैलेंस डाइट का रेशियो डिफरेंट होता है कि कौन सा फूड कॉम्पोनेंट उनकी डाइट के लिए ज़्यादा ज़रूरी है। इसी तरह ओल्ड एज में भी बैलेंस डाइट के कंपोनेंट्स में जिन कंपोनेंट्स की इसेंशियल नीड्स होती हैं उनको हम एक नज़र देख लेते हैं। बेबीज़ क्योंकि डेवलपमेंटल स्टेजेस से गुजर रही होती हैं, दे आर पासिंग थ्रू द डेवलपमेंटल स्टेज वेयर द फिजीक और बॉडी इज थ्रू आउट पासिंग थ्रू द ग्रोइंग प्रोसेस, ऑर्गन्स, बोन, टीथ, टिश्यूज डेवलपमेंट प्रोसेस से गुजर रहे होते हैं। इस तरह के बॉडी के लिए, इस तरह के स्ट्रक्चर के लिए, बॉडी स्ट्रक्चर के लिए एडिक्वेट अमाउंट में प्रोटीन की ज़रूरत होती है ग्रोथ के लिए, कार्बोहाइड्रेट्स एनर्जी ड्राइव करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है, मिनरल्स और वाइटमिन्स बहुत नेसेसरी होते हैं इन ऑर्गन्स के फंक्शंस के लिए। तो एक बेबी एज, एक अर्ली बेबी एज है, उसके अंदर जो फूड कंपोनेंट्स बेसिक रिक्वायरमेंट है उनमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, मिनरल्स और वाइटमिन्स का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी होता है। फिर अगर हम देखें यंग लोगों को, यंग लोग जो हैं ये वो स्टेज है जो कि लेट चाइल्डहुड पीरियड भी कहलाता है, आफ्टर विच एडोलेसेंस ऑफ लाइफ स्टार्ट्स। इस पीरियड के अंदर क्या होता है, बॉडी ग्रो हो रही होती है, मैच्योरिटी की तरफ तेज़ी से जा रही होती है। ऐसे मौक़ों पर इनॉर्मस अमाउंट ऑफ एनर्जी इज़ रिक्वायर्ड बाय द बॉडी। यंग बॉयज़ एंड यंग गर्ल्स रिक्वायर एंड कंज्यूम लॉट ऑफ एनर्जी इन प्लेइंग, इन लर्निंग, स्पोर्ट्स, एथलीट्स एंड सो ऑन। तो इन स्ट्रक्चर्स के लिए, ऐसी फिजिकल डेवलपमेंट और ग्रोथ के लिए इस एज के लिए प्रोटीन बहुत ज़रूरी होता है, कार्बोहाइड्रेट्स बहुत इंपॉर्टेंट रिसोर्स है फॉर ड्राइविंग एनर्जी, एज वेल एज फैट्स की रिक्वायरमेंट भी बहुत ज़्यादा होती है टू बिल्ड अप मसल्स, बोन्स, टीथ एंड अदर ऑर्गन्स। सो फॉर द यंग एज अगर डाइट हम देखें तो कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, प्रोटीन, वाइटमिन्स और मिनरल्स, इन तमाम कंपोनेंट्स का एक स्पेसिफिक रेशियो में होना उस डेवलपमेंटल स्टेज, जो स्टेज हमारा मैच्योरिटी की तरफ जा रहा है, इसमें तमाम कंपोनेंट्स का होना बहुत ज़रूरी होता है। देन वी कैन सी द अडल्ट और द ग्रोन अप टाइम पीरियड। ये जो टाइम पीरियड है इसमें फिजिकल वर्क बढ़ जाता है लाइफ में, और जो फूड हम ले रहे होते हैं लाइक कार्बोहाइड्रेट, शुगर, स्टार्च, ये एनर्जी गिविंग फूड है। इसके अलावा अगर हम देखें तो इस एज के अंदर हमारी प्रोटीन रिक्वायरमेंट बहुत बढ़ जाती है। उसकी वजह ये होती है कि ओल्डर टिश्यूज़ की जगह नए टिश्यूज़ और नए सेल्स ले रहे होते हैं, वेयर एंड टेयर का प्रोसेस बड़ा तेज़ी से चल रहा होता है। इस एज के अंदर प्रोटीन रिक्वायरमेंट हमारी ज़्यादा बढ़ जाती है बनिस्बत और एजेस के। द बॉडी ऑफ एन एडल्ट इज़ ऑल्सो इन द प्रोसेस ऑफ ग्रोथ, so the intake of protein is also very essential. Adult requires more vitamin and mineral salts to maintain the health. इस एज के अंदर भी
एज को, आप बॉडी के स्ट्रक्चर को, दूसरे तमाम ऑर्गन्स को, फंक्शंस को मेंटेन करने के लिए भी विटामिन और मिनरल्स का इस्तेमाल भी बहुत ज़रूरी होता है। तो एडल्ट एज के अंदर भी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिंस और मिनरल्स का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी होता है, जबकि फैट्स का इस्तेमाल किसी हद तक इस एज में रिड्यूस हो जाता है। ओल्ड एज लोग, यानी कि हम उम्र का वो हिस्सा जिसमें हमारा चलना फिरना निस्बतन कम हो जाता है, काम करने की रफ्तार में कमी आ जाती है, जब हम बुढ़ापे की तरफ जाने लगते हैं, ये वो एज होती है जिसमें हमारी एनर्जी रिक्वायरमेंट एज़ कम्पेयर टू यंग एज रिड्यूस हो जाती है। इसीलिए इस एज के अंदर हमारा कार्बोहाइड्रेट्स इनटेक जो है वो रिड्यूस होता है, और इसके साथ साथ फैट्स और ऑयल का कंजम्पशन भी लेस हो जाता है। इंस्टेड ऑफ दिस ऑल, इन दिस एज वी रिक्वायर मोर प्रोटीन, वी हैव टू मेंटेन द वेयर एंड टेयर ऑफ द टिश्यूज, विटामिंस और मिनरल्स की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा हो जाती है ओल्ड एज में, और इसके अलावा इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन द ओल्डर एज टू टेक द सफिशियंट अमाउंट ऑफ मिल्क, क्योंकि मिल्क एक बेहतरीन फूड, एक बैलेंस फूड है जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, फैट्स, विटामिन, मिनरल, तमाम फूड के जो कंपोनेंट्स हैं वो शामिल होते हैं। इसके अलावा ग़िज़ा जो है वो लाइटर होनी चाहिए इस एज में, ताकि आसानी से डाइजेस्ट हो जाए, और प्लस ये कि फ्रूट्स और वेजिटेबल्स का इस्तेमाल इस उम्र में जो है वो ज़्यादा करना चाहिए। जैसा कि अभी मैंने डिस्कस किया आपसे कि एज ग्रुप या एज जो है एक बहुत बड़ा फैक्टर है, बैलेंस डाइट को इन्फ्लुएंस करता है। बैलेंस डाइट जो है अकॉर्डिंग टू द एज जो है वो भी वेरी करती है। इसके अलावा भी और बहुत सारी चीज़ें हैं जो बैलेंस डाइट को इफ़ेक्ट करती हैं। न्यूट्रिशनिस्ट एंड द हेल्थ एक्सपर्ट्स रेकमेंड द बैलेंस डाइट कंपोजिशन बिकॉज इट वेरीज फ्रॉम कंट्री टू कंट्री डिपेंडिंग ऑन द अवेलेबिलिटी ऑफ द फूड। न्यूट्रिशनिस्ट जो होते हैं और जो हेल्थ एक्सपर्ट्स होते हैं वो बैलेंस डाइट की कंपोजिशन को डिसाइड करते हैं या उसका एक स्केल डिज़ाइन करते हैं लोगों के लिए, क्योंकि इट वेरीज़ फ्रॉम कंट्री टू कंट्री। इसका मतलब यही है कि जो गर्म ममालिक हैं वहाँ पर न्यूट्रिशंस जो हैं उनका रेशियो मुख्तलिफ है, जो कोल्डर रीजन्स हैं वहाँ पर फूड की रिक्वायरमेंट या फूड की जो कंपोनेंट्स का रेशियो है वो डिफरेंट है, ये वेरी करता है। इसी तरह सोशल एंड कल्चरल हैबिट्स, इकोनॉमिक स्टेटस, एज, जेंडर, क्लाइमेट, फिजिकल एक्टिविटीज़ ऑफ इंडिविजुअल, दे ऑल लार्जली इन्फ्लुएंस द इनटेक ऑफ बैलेंस डाइट। अगर हम देखें तो बहुत सारे कल्चर्स जो हैं वो वेजिटेरियंस होते हैं, वो मीट का इस्तेमाल नहीं करते। इसी तरह इकोनॉमिकल स्टेटस, बहुत सारे ममालिक में गुर्बत की वजह से बहुत सारे फूड की जो अवेलेबिलिटी है वो पॉसिबल नहीं होती है। उम्र के हिसाब से बैलेंस डाइट वेरी करती है। इसी तरह जेंडर वाइज मेल और फीमेल की फूड रिक्वायरमेंट मुख्तलिफ होती है, एनर्जी कंजम्पशन मुख्तलिफ होता है। क्लाइमेट एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, लाइक जो लोग कोल्ड रीजन्स में रहते हैं, द पीपल लिविंग इन द कोल्डर रीजन्स ऑफ द वर्ल्ड दे अंडरगो एक्सेस लॉस ऑफ हीट फ्रॉम देयर बॉडी विच इज़ रिक्वायर्ड टू कीप द टेम्परेचर ऑफ द बॉडी नॉर्मल। इस पर्पज़ के लिए उन ममालिक में रहने वाले, ठंडी जगहों पर रहने वाले लोग जो हैं उनकी बॉडी में फैट्स की रिक्वायरमेंट जो है फूड में वो ज़्यादा होती है, एनिमल फैट्स की कंजम्पशन उनमें ज़्यादा होती है बनिस्बत उन लोगों के जो गर्म ममालिक में रहते हैं। इस तरह से बैलेंस डाइट का जो रेशियो है वो इन तमाम फैक्टर्स से इन्फ्लुएंस्ड होता है, और वी मस्ट से दैट अ प्रॉपर कॉम्बिनेशन ऑफ फ्रूट्स, वेजिटेबल, सीरियल, ग्रेन्स, मिल्क, मिल्क प्रोडक्ट्स, मीट, फिश, एग्स अनडाउटेडली इंश्योर्स अ बैलेंस डाइट विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अ हेल्दी लाइफ। एक हेल्दी बॉडी की रिक्वायरमेंट होती है बैलेंस डाइट के तमाम फूड कंपोनेंट्स, अल्लाह ताला की बनाई हुई तमाम नेमतें जो हैं हम उन्हें इस्तेमाल करें और उससे जो है हमारी बॉडी जो है न्यूट्रिशंस हासिल करे, और हमारे ग्रोथ और डेवलपमेंटल स्टेजेस से जो बॉडी गुजरती है वो प्रॉपर और एफिशिएंट वर्किंग जो है वो बॉडी की उनसे पॉसिबल हो। सो दिस इज़ हाउ वी हैव कंप्लीटेड सम डिस्कशन अबाउट द फूड कंपोनेंट्स एज वेल एज द बैलेंस डाइट। In our next lecture, we will discuss in detail about the diseases which are caused due to the deficiency of any of the food component in our diet. Lessons review. In today's lesson, we have covered topics, components of food, their functions as well as their sources, and balanced diet. Home assignment. Students, you have to do these three questions in your science register. Question number one is define food.
देर आर मैनी डेफिनेशंस फॉर फूड, यू कैन चूज़ योर ओन. आप किस तरह से फूड को डिफाइन कर सकते हैं, यू कैन यूज़ योर ओन वर्ड्स. क्वेश्चन नंबर टू इज नेम द बेसिक कॉम्पोनेंट्स ऑफ फूड. आपको फूड के बेसिक कॉम्पोनेंट्स के नाम देने हैं अलॉन्ग विद वन फंक्शन ऑफ ईच कॉम्पोनेंट. क्वेश्चन नंबर थ्री इज राइट डाउन द सोर्सेज ऑफ प्रोटीन इन आर डाइट. प्रोटीन्स कितनी तरह का होता है, मैंने आपसे ये भी डिस्कस किया, उसकी क्या क्या सोर्सेस हैं, हमारी डाइट में प्रोटीन कैसे शामिल होता है, आपको ये बताना है. थैंक यू स्टूडेंट्स, टेक केयर, सी यू इन द नेक्स्ट लेक्चर. टिल देन अल्लाह हाफिज़.